दीपाली जी, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। दीपाली जी, आपका फ़ोन कब से बज रहा है? प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ बात को समझिए दीपाली जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। सुबह से 8-10 बज कर चुके हैं, फ़ोन आपके पास, प्लीज़ पिकअप द कॉल, प्लीज़ हमसे बात करें और फ़ोन को रिसीव करें। दीपाली मैम, प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ बात को समझिए। बहुत ही